दुख है मुझे और जिन लोगों की इस हादसे में मृत्यु हुई है उनके परिवारों को मैं सांत्वना देता हूं। दिल बहुत भगवान से प्रार्थना करता हूं कि वो इस दुख की घड़ी में परिवार का साथ दें। मैंने हाई लेवल इंक्वायरी चीफ सेफ्टी ऑफिसर वेस्टर्न रेलवे से ऑलरेडी ऑर्डर कर दी है, जो उस पूरे कारणों में जाएगी और जगह का भी इंस्पेक्शन करके हमें जल्द से जल्द बताएगी कि इसके क्या कारण थे।